स्पेस जो दिखने में बिल्कुल ब्लैक और खामोश नजर आती है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा है जो ना ही हम सुन सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिनको सुनने के बाद हर इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। फैक्ट्स इनसाइड की वीडियो में एक दफा फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आज से तकरीबन 44 साल पहले 5 सितंबर 1997 को नासा ने स्पेस प्रोब में इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। ये स्पेस प्रोब वॉयेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से राबते में है। वॉयेजर 1 को एक ऐसे मिशन पर रवाना किया गया था जहां से उसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से सफर कर रहा है। इस वक्त ये हमसे बहुत दूर खला के अंधेरों में तैरता हुआ हमारे सोलर सिस्टम और इस कायनात के बारे में मालूमात भेज रहा है। और स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के वॉयेजर 1 की जानिब से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े करने वाला था। जब उस सिग्नल को डीकोड किया गया तो उसमें एक ऐसी अजीबोगरीब आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने रिकॉर्ड की थी। हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में वो क्या चीज थी जिसकी आवाज ने साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए थे। ये जमीन से तकरीबन 1400 किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी और ये एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। साइंसदानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन ये आवाज खत्म तो दूर की बात बल्कि कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते एक साल, फिर दूसरा साल और फिर तीसरे साल के बाद इस आवाज की इंटेंसिटी में कमी देखी गई। ये आवाज वॉयेजर 1 की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबे अरसे की आवाज थी जिसने साइंसदानों की नींदें उड़ा रखी थी। लेकिन इस आवाज के अलावा साइंसदानों को एक और चीज भी परेशान कर रही थी। जी हाँ, जिस पॉइंट पर वॉयेजर 1 ने पहली बार इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, पूरे 3 सालों के बाद वो उस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था। लेकिन फिर भी ये आवाज वैसे की ही वैसी थी। 160 करोड़ किलोमीटर यानी ये फासला इतना हुआ कि जैसे चांद 4000 जमीन के गिर्द चक्कर लगाए। खला में इतने फासले तक फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी? इसी बात ने बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंसदानों को चकरा कर रख दिया था। एक बात तो तय थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई ना कोई ऐसी ताकत जरूर छुपी है जो इस आवाज की वजह बन रही है। लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये बात हकीकत है कि स्पेस में जाते ही कानों पर किसी किस्म की भी कोई भी आवाज नहीं पड़ती। हत्ता कि अगर स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट के बिल्कुल पास कोई धमाका भी क्यों ना हो जाए, वो दिखाई तो देगा मगर सुनाई नहीं देगा। आवाज जिसको हमारे कानों तक पहुंचने के लिए जिस हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, ये दोनों चीजें स्पेस में मौजूद ही नहीं है। इस वजह से स्पेस में किसी किस्म की आवाज भी सफर नहीं कर सकती। स्पेस में साउंड वेव तो ट्रेवल नहीं कर सकती, अलबत्ता इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स स्पेस में बाआसानी ट्रेवल कर सकती हैं। बेशक हमारे कान इन वेव्स को नहीं सुन सकते, लेकिन वॉयेजर 1 ने इस आवाज को रिकॉर्ड करके हमें जमीन पर भेजा ताकि हम इनको डीकोड करके सुन सकें। यही वो अनोखी आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंसदानों का ये कहना है कि ये आवाज स्पेस में प्लाज्मा वेव्स के ट्रेवल करने से आई होंगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर कुछ ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। वो कौन सी ताकतें हैं, उनकी एनर्जी आवाज रिलीज क्यों करती हैं, ये सोचने, समझने और जानने की काबिलियत हम इंसानों के पास अभी तक मौजूद नहीं है। वॉयेजर 1 अपने एंटेना से ये वेव्स कैप्चर करके उनको रेडियो सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ ट्रांसमिट कर देता है। बेशक ये पैगाम लाइट की स्पीड से ट्रैवल करता है, फिर भी इसको अर्थ पर मौजूद नासा के एंटीनास तक पहुंचने में पूरे 21 घंटे लग जाते हैं। ये पहली दफा नहीं था जब वॉयेजर 1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी थी। इससे पहले भी नासा स्पेस से कई आवाजें रिकॉर्ड करके कामयाब हो चुका है। 2007 में भी एक ऐसा वाकया हुआ था जिसने साइंसदानों को हैरत में डाल दिया था। रिसर्चर्स को स्पेस में कुछ ऐसे सिग्नल्स मिले जो किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं थे। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगीं जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थीं। ये आवाजें सुनकर ऐसा लगता था कि जैसे कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वॉयेजर 1 पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। रिकॉर्ड होने वाली ये आवाजें, जिनको फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थीं।
ये आवाजें सुनकर साइंसदानों को एक बात तो कंफर्म हो गई थी कि हम जितना डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे उतना ही ज्यादा सवालों में उलझते जाएंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि ये रेडियो बर्स्ट ब्लैक होल में या फिर करोड़ों मील दूर किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती हैं। कई रिसर्चर्स का तो ये भी ख्याल है कि दूसरे प्लेनेट में एलियंस हमसे बहुत ज्यादा एडवांस्ड हैं और वो अपनी स्पेसशिप्स को इन रेडियो बर्स्ट के जरिए चार्ज करते हैं। शायद इनमें से चंद रेडियो बर्स्ट हमारे स्पेस प्रॉप से टकरा गईं या सिर्फ उसके बराबर से गुजरी होंगी या फिर उसके बराबर से गुजरे हों, लेकिन इस अजीब आवाज की हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं है। ये तो रही वो आवाजें जो नासा ने इंटरस्टेलर स्पेस से रिकॉर्ड की, लेकिन ऐसी अजीबोगरीब आवाजें रिकॉर्ड करने के लिए इतना दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा कई अजीब और खौफनाक आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। वोयेजर दूर जो नासा ने हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की रिसर्च के लिए लॉन्च किया था, उसने भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिन्होंने पूरे आलम को परेशानी में डाल रखा है। ये है जुपिटर का चांद जो गैनीमेडी के नाम से जाना जाता है और ये है इसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। साइंसदानों का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की है जिनसे पोलर लाइट्स बनती हैं। जिस तरह अर्थ के कई हिस्सों में आसमान पर पोलर लाइट्स नजर आती हैं, इसी तरह सेंट्रल, जुपिटर और गैनीमेड में भी पोलर लाइट्स बनती हैं। और ये मुमकिन है जो आवाज अभी आपने सुनी जुपिटर, मून, गैनीमेड में पैदा होने वाली पोलर लाइट्स की कन्वर्टेड आवाज हो। अभी तक जो भी आप अजीबोगरीब आवाज सुन चुके हैं वो किसी और ने नहीं बल्कि नासा ने ऑफिशियली पब्लिक की हैं और उनमें कोई एडिटिंग नहीं की गई। सैटर्न जो हमारे सोलर सिस्टम का ही एक प्लैनेट है, नासा ने यहाँ से भी कुछ आवाजें रिकॉर्ड की हैं। नासा का मानना है कि ये आवाज कैसीनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न से निकलने वाली रेडियो वेव्स को कन्वर्ट करके भेजी है और ये भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट्स का ही नतीजा है। वोयेजर 1 जो पिछले 44 सालों से लगातार हमें आउटर स्पेस की फोटोज और मालूमात फराहम कर रहा है, दुख की बात है कि अनकरीब हम उसको हमेशा हमेशा के लिए खोने वाले हैं। नासा का कहना है कि वोयेजर 1 के पास सिर्फ इतनी पावर मौजूद है कि वो अगले 1 या 2 सालों तक हमसे राबते में रह सकता है। उसके बाद हमारे पास सिर्फ उसकी ये फोटोज ही बाकी रह जाएंगी। उम्मीद है फैक्ट्स इनसाइड की ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना मत भूलिएगा।